नहीं मतलब तुम क्या सोचते थे, चाचा चाचा केवल गाने का ही गाना मार सकते हैं, लेकिन नहीं नहीं, तुम गलत हो। क्योंकि ये चाचा ना गाने का नहीं बल्कि डांस का भी ना माँ बहन एक कर सकते हैं। ये देखो वीडियो, कितना बढ़िया डांस कर रहे हैं। वाह क्या बात है। वाह मतलब चाचा का डांस देखने के बाद ना अब लग रहा है कि ढिंचक पूजा का तो करियर खा ही जाएंगे, राह फतेह अली खान का भी खा जाएंगे, लेकिन साथ साथ ना हमारे इंडियन नोरा फतेह अली डांस का भी ना करियर खा ही जाएंगे। इतना बढ़िया डांस कर रहे हैं चाचा। क्या क्या बात कर रहे हैं?